यार तू। अरे सर, हर गाने का रीमिक्स क्यों कर देते हैं सर? सर, हमारी जनरेशन को ये सब समझ नहीं आता। नहीं आ रहेगा कुछ बोलो यार। छोड़ो यार सर, मेरे को। गाने का इक्वल वैल्यू है। अरे कोई कॉल नहीं करेगा भैया गाना। अगर तू समझ नहीं रहा है, ये हिट गाना है, तेरे को नहीं करना, तू मत कर, मैं जा रहा हूँ। पहली नजर में तुमको यारा अपना मान लिया। तू जो नहीं तो कुछ नहीं है, अब ये जान लिया। सांसें चलने लगी, रूह तड़पने लगी। तू भी रुक सा गया, मैं भी थम सी गई। छा रहा है कैसा नशा। आँखों से तूने ये क्या कह दिया, दिल ये दीवाना धड़कने लगा। तन्हाई में हम मिले इस तरह, बारिश में शोला भड़कने लगा। तू तड़पने लगा, मैं मचलने लगी। बूंद तन पे गिरी, जा मचलने लगी। छा रहा है अजब सा नशा। आँखों से तूने ये क्या कह दिया, दिल ये दीवाना धड़कने लगा। थोड़ी सर्दी भी है, थोड़ी गर्मी भी है, थोड़ी है बेबसी। थोड़ी मर्जी भी है। ऐसे में हम भला क्या करें तू बता। जो भी होता है वो होने दे दिलरुबा। आँखों से तूने ये क्या कह दिया,